नमस्कार गाइस, आज एक चैलेंज है जो है विदाउट हैंड्स पॉपकॉर्न की प्लेट खानी। ये देखिए पॉपकॉर्न की प्लेट्स तैयार है, पानी भी। सो द चैलेंज इज कि हमें अपने हाथ बांध कर ये चैलेंज पूरा करना है। सो मीट मिस्टर रिंकू। हाय। रिंकू और मैं इस चैलेंज को पूरा करेंगे एंड हमारा कैची भाई जो हमारे हाथ बांधने में हमारी मदद करेगा। और शुरू करते हैं। आ भाई हाथ बांध कर, पीछे कर, पीछे कर, हाथ पीछे, हाँ हाथ बाहर को कर, हाँ यूं। खुजली हो गई मुझे गड़बड़ हो गई, कहीं मारो तो नहीं। एक मेरी मार लगेगा मोटर बंद करने अरे मेरे बस तो गाइस ये देखिए रिंकू के हाथ बन चुके हैं और मेरे बन गए हैं। सामने से काट जा, निकाल हो गया क्या? ये काट दो इसे। सो गाइस रेडी फॉर चैलेंज? एक्सेप्टेड। सो मुन्नू भाई आप बताओगे 3 पे हम शुरू करेंगे। 3 पे स्टार्ट करेंगे और जीतने वाले भाई को चॉकलेट मिलेगी। किटकैट ब्रेक तो बनता है, ठीक है। बड़े वाली चॉकलेट मिलेगी जो जीतेगा। चलो ओके ओके गाइस, यस रेडी स्टार्ट। गिराना नहीं है, बाहर साइड में नहीं गिराना। वेरी गुड वेरी गुड। फास्ट। एक्सपीरियंस है तो कम ऑन गाइस, कम ऑन। रिंकू जीतने वाला भाई, बहुत अच्छे दीपक, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। वेरी गुड वेरी गुड। और ये रिंकू का रिंकू विनर, रिंकू जीत गया भाई, रिंकू जीत गया। ये देखिए भाई, ये रिंकू का सरप्राइज गिफ्ट था जीतने के बाद। ये सरप्राइज गिफ्ट है कैची और दीपक की तरफ से। ओह नो। ये दीपक का भी थोड़ा सा सरप्राइज गिफ्ट था भाई। ये क्या था भाई? ये क्या था? क्या था ये? जीता तो मैं हूँ भाई। ये थोड़ा सा छोटा सा प्रैंक था आपका। ये एक प्रैंक था जो आपको नहीं पता था। हाथ खोल। अरे सीरियस क्यों हो रहा भाई? हाथ खोल। नाराज क्यों हो रहा है? नाराज क्यों हो रहा है यार? क्या हो गया? ओए कहाँ जा रहा है? रुक, पकड़ पकड़ इसको यार। A few moments later. रिंकू भाई सॉरी यार, सॉरी, ऐसा कुछ नहीं था। ऐसा कोई प्रैंक मत करिए। सॉरी अरे मजाक था रिंकू। ऐसा मजाक था साला। ये मजाक में पॉजिटिव हो गया। मम्मी मारेगी यार। ये मजाक है।